मकर संक्रांतीच्या शुभमुहूर्तावर पंधरा जानेवारी रोजी सांगी येथील श्री ताज आनंदाश्रम ब्रह्मालीन परमपूजनीय भैयाजी महाराज यांच्या जन्मोत्सव सोहळ्याचे आयोजन करण्यात आले होते परमपूज्य भैयाजी महाराज यांच्याद्वारे रचित अध्यात्मावर प्रार्थना स्तोत्रावर हरिभक्त पारायण आचार्य डॉक्टर ज्योत्नाताई पाटणकर यांचे मुखवाणीतून प्रवचन आयोजित करण्यात आले ज्याचा हजारो संख्येने उपस्थित भाविकांनी लाभ घेतला आयोजनाची सुरुवात सकाळी पाच वाजता परमपूज्य भैयाजी महाराज यांच्या समाधी स्थळाचे अभिषेक सहा वाजता आरती व महाराज प्रार्थना स्तोत्राचे पारायण दुपारी बारा वाजता सामूहिक प्रार्थना महोत्सवा दरम्यान पूजनीय श्री बाबा महाराज दुधुलिया यांनी केलेल्या हिंदी अनुवादित अध्यात्मपर प्रार्थना स्तोत्राचे दिव्य ग्रंथाचे अनावरण माजी राज्यसभा खासदार डॉक्टर विकास महात्मे आचार्य डॉक्टर ज्योत्स्ना पाटणकर श्रीमती शालिनीताई विश्वस्त प्रमुख सोमकांत हस्ते करण्यात सो आले आयोजनाचे प्रास्ताविक प्राचार्य बर्डेसर यांनी तर आपल्या अध्यक्षीय संबोधनातून माजी खासदार डॉक्टर विकास महापे यांनी अध्यात्म व संत महात्माचे विचारांची गरज यावर आपले विचार मांडले सो ज्योत्नाई पाटणकर यांच्या आध्यात्मिक प्रवचनाने श्रोते मंत्रमुग्ध झाले या प्रसंगी पवित्र ताज आश्रम गावाला जत्रेचे स्वरूप येणाऱ्या सर्व भाविकांची भोजन निवास व महाप्रसादाची व्यवस्था ताज आनंदाश्रम समितीतर्फे सौ शालिनीताई बुधुलिया व आश्रमाच्या अध्यक्षा सौ वृषाली मुदगल व विश्वस्त मंडळी यांच्या मार्गदर्शनाखाली करण्यात आलेली आहे या कार्यक्रमात ताज आनंदाश्रम तर्फे दूरदूरून पोहोचलेल्या अनुयायांसाठी व भाविकांसाठी भव्य महाप्रसादाचे आयोजन करण्यात येत असून या भव्य यात्रा कार्यक्रमात स्टेशनचे रवींद्र मानकर यांच्या मार्गदर्शनाखाली पोलीस बंदोबस्त ठेवण्यात आला होता गडकरी महाविद्यालयाच्या एन सुमारे पन्नास विद्यार्थ्यांनी आपली सेवा देऊन भाविकांना दर्शन करण्याकरिता महत्वाची भूमिका बजावली या भव्य आयोजनाच्या यशस्वीतेसाठी ताज आनंद शर्माचे समीर दंदे प्रणाली दंदे पवन जमादार रुपाली जमादार गजू माझर जगदीश पाटील नाना पांडे मिलिंद जोशी अमोल पांडे मृणाली भेंडे भूषण सवाईकर श्रीपाद जोशी स्वाति जोशी आदि ने परिश्रम घेत आज कलयुग में भी जो सतयुग और संत महात्माओं का जो एक प्रभाव पड़ रहा है कलयुग में हम देखते हैं कि आज विकृत परिस्थितियां होते जा रही है ये एक अपना सनातन धर्म ही है जिसके कारण ये सारा भारतवर्ष या विश्व टिका हुआ है हमारे साथ में है प्रवचनदार डॉक्टर ज्योत्सनाई पाटनकर जो रत्नागिरी से पहुंचे हैं यहाँ पे हम उनसे जानना चाहेंगे कि किस कि प्रकार के संस्कार होने चाहिए और किस प्रकार से हम हमारे देश को हमारे विश्व को आगे लेना चाहेंगे आचरण सुधरना चाहिए आचरण सुधारने के लिए विशेषता परिवार के लोगों ने क्या करना चाहिए परिवार लोगों का जो मोह होता है वो होता है और चाहिए और बच्चे के पास छोड़ो इस प्रकार का अभी सभी दबाव डालते हैं से इसमें आज देखा गया है कि हर माता पिता अपने बच्चों को डॉक्टर इंजीनियर ही बनाने पे तुले हैं मानव बनाने के पीछे में तो उस प्रकार से अध्यात्म तो अपना काम कर ही रहा है माता पिताओं को भी अब आगे आके अपने बच्चों के संस्कार और इन सारी चीजों में ध्यान देना चाहिए सब थोड़े हैं लेकिन कई लोग जाना करके जो देखते हैं वो कुत्ता देखते हैं बच्चा रोता है तो उसे मोबाइल दे तो चुप बैठेगा कुछ फिल्म दिखाओ चुप बैठेगा लेकिन इस प्रकार से मुझे विश्व में एक प्रश्न ऐसा ज्वलन का प्रश्न है युवाओं की बढ़ती आत्महत्या है तो इसका एक क्या कारण हो सकता में में है अध्यात्म के दृष्टि से सोचे काम वो करना बहुत सारे लोग से नहीं करते ये तो आपको पता है हमारे कदम में देखा है कि बच्चा मैट्रिक हो गया अब उसे काम पर कैसे भेजो करते भेजते हैं और वो बच्चे घर पर बैठे रहते हैं तो मौसम के आधार में व्यसनाधीन व्यसनाधीन का ट्रेस डिप्रेशन व्यसनाधीन का जो है वो हम इससे पढ़े अब मेहनत का काम नहीं करेंगे खेती बाड़ी